तो गाइज आज मेरे बजीज के साथ बहुत बुरा हुआ क्योंकि ये ग्लू बोर्ड में जाके चिपक गया था। चूहे पकड़ने के लिए हमने सोफे के नीचे रखा था, ये ना जाने कहाँ से जाके वहाँ पे चिपक गया। और देखिए इसकी क्या हालत हो गई है ग्लू बोर्ड की वजह से। तो मैंने पहले तो उसको अलग किया और इसको मैंने साइड में रखा और मुझे टेंशन हो रहा था कि अब ग्लू कैसे निकाला जाए। फिर देखिए मैंने क्या किया कि कैंची की सहायता से पूरे उसके पंख को जहाँ जहाँ ग्लू लगा था कट किया। तो ये देखिए इसकी हालत अभी ऐसी है। हालांकि ये ठीक है, अभी बच गया है, पर यह है कि थोड़ा पंख इसके काटने पड़े हमें।